तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास जला हुआ बल्ब है, ये अभी काम नहीं कर रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि ये रिपेयर कैसे करें। तो चलो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। ये देखो, ये काम नहीं कर रहा है, लेकिन अब हम लोग इसे रिपेयर करेंगे और फिर ये अपना काम शुरू कर देता है। तो दोस्तों, ये आप देख रहे हैं, इसमें एक लेज़र है जो जिसमें एक काला दाग है। तो तुम लोग वो लेज़र जो है निकाल कर और उसे मुकम्मल शॉर्ट कर दीजिए। किसी भी तरह ये जला हुआ बल्ब निकाल दीजिए। हमने बल्ब निकाला और अब इसे शॉर्ट कर देते। तो दोस्तों, इसी तरह आपने एक लेज़र को शॉर्ट करना है और अब देखते हैं कि क्या ये काम कर रहा है या नहीं। तो चलो अभी इसे चेक कर देते हैं दोस्तों कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि हमारा बल्ब ठीक हो चुका है और आप देख सकते हैं कि